आज क्या बनाया जाए? स्ट्रॉबेरीज रखी हुई हैं, तो इसी का मिल्क शेक बनाती हूँ मैं। तो यहाँ पर मैंने ली है स्ट्रॉबेरी और उनको अच्छे से मैंने धो लिया है। धो के इसे पीसेस में काट के मैंने जार में डाल दिया। इसे काटने की जरूरत नहीं थी, ये तो खुद ही ग्राइंड हो जाता। और साथ ही में मैंने इसमें डाला है ठंडा ठंडा दूध, हल्की सी मिठास के लिए शहद। सोच रही हूँ थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स भी डाल दूं। तो इसमें मैंने काजू और 2 तरह की सीड्स डाली हुई हैं, पंपकिन और सनफ्लावर की। और गर्मी तो वैसे भी वापस आ चुकी है, तो इसको डाल के मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। ऊपर से थोड़े से बीज और ड्राई फ्रूट डाले हैं और थोड़ा सा स्ट्रॉबेरी से गार्निश कर दिया और शहद डाल दिया और बस ये पीने के लिए बिल्कुल तैयार हो गया।